दोस्तों पिग फार्मिंग का वीडियो मेरे चैनल पर आ गया है, आप मेरे चैनल पर जाकर चेकआउट करें और पूरा पिग फार्मिंग के बारे में पूरी जानकारी लें कि पिग फार्मिंग होती कैसे है, उसमें उसका पालन कैसे किया जाता है, उसमें बच्चा कहाँ से लाते हैं, उसमें दाना कैसे लाते हैं, दाना कैसे खिलाते हैं, उसकी ब्रीडिंग कैसे करते हैं, तैयारी कैसे करते हैं और सबसे आखिरी में सेल कैसे करते हैं और आपको इनकम कितनी होती है, एक जानवर बेचने में कितना आपको इनकम हो जाता है। सारी जानकारी को मिलेगी इसी वीडियो में। आपको क्या करना है, वीडियो पूरा देखना है और हाँ, वीडियो अच्छा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को